हेलो फ्रेंड, समय का गमला मेरा टूट गया था। देखिए, तो मैं नए गमले में लगा रही हूँ, सेट कर रही हूँ समय का पेड़। ऑक्सीजन की बहुत कमी हो गई है, इसी के लिए आप लोग भी पौधा लगाइए, ऑक्सीजन का लाभ उठाइए, वायु प्रदूषण से मुक्ति पाइए। दोस्तों, मैं तो पौधे लगा रही हूँ, आप लोग भी दोस्तों बहुत सारे ढेर सारे पौधे लगाइए और प्रदूषण को भगाइए। और मेरे को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए भर भर करके।